दिल पे यकतरफा अजाबों को उतरते देखा, हमने चुपचाप उसे खुद से बिछड़ते देखा। वाह। उसको सोचा तो हर एक सोच में खुशबू उतरी, उसको लिखा तो हर एक लफ्ज महकते देखा। याद आ जाए तो काबू नहीं रहता दिल पर, वरना दुनिया ने भी हमको है तड़पते देखा। उसकी सूरत को फकत आंख नहीं तरसी है, रास्तों को भी उसकी याद में रोते देखा। हम मोहब्बत के लिए आज भी दीवाने हैं, ये अलग बात है उसने नहीं मुड़कर देखा। वाह।